आदर अदाब अभिनंदन आभार। मैं हूं मनस और स्वागत है आपका एक बार फिर से सफरनामा में। दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है एक बार फिर से उन लोगों के लिए जो लोग बेसिकली काम शुरू करना चाहते हैं, अपना बेसिकली बिजनेस करना चाहते हैं और मेहनत करके वो पैसा कमाना चाहते हैं। तो आज मैं एक बार फिर से आ गया हूँ एमरॉन पावर पे, जहाँ पे आप लोगों को इंजन ऑयल के बारे में बताने वाले हैं। इंजन ऑयल से रिलेटेड किसी को भी काम शुरू करना हो यार तो आप सर से मंगवा सकते हैं। बहुत ही रीजनेबल रेट में आप लोगों को यहाँ पे इंजन ऑयल, लुब्रिकेंट सब कुछ मिलने वाला है और हर तरह की वैरायटीज होती है, मतलब 2 व्हीलर 4 व्हीलर सब कुछ मिल जाता है यहाँ पर। तो चलिए चलते हैं ऑफिस के अंदर, मिलते हैं मैडम से और देखते हैं इस बार की क्या क्या वैरायटीज है और कितने के वो हमें दे रहे हैं। तो दोस्तों हम एक बार फिर से आ चुके हैं एमरॉन पावर पे और यहाँ पे बेसिकली तरह तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं मैम के पास। सर ये अभी जो हमारा वीडियो बेस्ड है आज का वो एमरॉन इंजन ऑयल पे बेस्ड है। जी जी जी। तो ये बेसिकली खुद की मैन्युफैक्चरिंग है इंजन ऑयल की आपकी? हाँ जी, खुद की मैन्युफैक्चरिंग, खुद ही बनवाते हैं जी। इसमें क्या है कि ये 2 टाइप्स की वैरायटी है हमारी जी। सेम ब्रांड है, बस पैकिंग में डिफरेंस है और थोड़ा सा इसकी क्वालिटीज में डिफरेंस है। ओके सर फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये दिखा देती हूँ, पहले देख पा रहे हैं आप, ये मेड इन एमरॉन है जी जी। और सर ये ISO सर्टिफाइड है। अच्छा। और काफी अच्छी क्वालिटी है इसकी। ओके। और इसमें रेंज है 3 से 3,500 तक किलोमीटर गाड़ी चल सकती है। एमरॉन ब्रांड का और जॉन अब्राहम इसका ब्रांड एम्बेसडर भी है। तो ये देखिए पूरे आप लोगों के ड्यूरेबल होने वाला है प्रोडक्ट। और ग्रेड की बात करें क्या ग्रेड होगा इसका? सर इसका ग्रेड है 20W40W। 20W40 का? जी बिल्कुल। ठीक है। तो ये रहने वाला है कुछ इंजन ऑयल और ये बेसिकली रिटेल में आप दे रहे हैं, होलसेल है? नहीं सर, होलसेल में है ये। होलसेल में है जी, रिटेल में नहीं दे रखा रहता। हाँ तो ये देख सकते हैं आप, ये रहेगा डब्बा, इसके पीछे पूरी मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स वगैरह सब कुछ रहता है। हाँ जी सर, पूरा हम लोग वो हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं जिन्हें लेना है। ओके जी। और MRP की बात करूँ तो 360 रुपये की MRP होने वाली है इसकी, ये देख लीजिए। और मैम मार्केट में कितने तक का निकल जाता है ये? सर इसकी MRP आप जैसे देख सकते हैं, इस पे MRP 360 है। ठीक है। बट यहाँ पे आपको ये कम प्राइसों पे मिल जाएगा क्योंकि ये होलसेल प्राइस है हमारे। होलसेल में आप देते हैं? हाँ जी। अगर कोई लेता है आपसे तो कितने तक का मार्जिन कमा सकता है इसमें? सर अच्छा मार्जिन कमा सकता है, उस पर डिपेंड करता है कि अपने प्रोडक्ट को वो कैसे बेच सकता है मार्केट में। ठीक है। यहाँ पे बेसिकली डबल से ट्रिपल मुनाफा आप इसमें कमा सकते हैं इंजन ऑयल पे। तो एक वैरायटी मैं बगल में देख रहा हूँ, ये क्या चीज़ होने वाली है? सर ये भी सेम यही ब्रांड है जी, यही वैरायटी है, बट इसमें ये थोड़ा एडवांस टेक्नोलॉजी है। अच्छा। जैसे कि आप पैकिंग में डिफरेंस कर सकते हैं दोनों का। ओके। और इसका रेंज मैंने आपको बताया था 3 से 3,500 किलोमीटर। अच्छा, 3,500 तक चल जाता है? हाँ जी। ओके। और ये 5 से 6,000 किलोमीटर तक की रेंज को कवर करता है। ये 5,000 चलने वाला है? हाँ जी, 5 से 6,000। तो क्वालिटी में मैम डिफरेंस होगा इसमें? हाँ जी, बहुत मतलब जैसे प्राइस में डिफरेंस है, थोड़ा बहुत क्वालिटीज में भी डिफरेंट है, ये एडवांस है थोड़ा सा। अच्छा, ये बेटर दे रखा है? हाँ जी। तो ये भी आपका ग्रेड वही होगा, 20W40 का ग्रेड होने वाला। और ये रहने वाली है कुछ कैन की पैकिंग, ये देख सकते हैं आप लोग। और MRP कितनी होगी मैम इसकी? वो है 425 रुपीज़ इसकी MRP रहने वाली है, देख सकते हैं आप लोग। तो प्रॉपर जेन्युइन इंजन ऑयल रहने वाला है आप लोगों का। एमरॉन पावर के नाम से पूरा इंजन ऑयल की वैरायटीज़ मिलती है यहाँ पर। मैम अगर कोई अपना ब्रांड बनवाना चाहे तो पॉसिबिलिटीज़ है ये? हाँ जी, अगर कोई अपना ब्रांड बनवाना चाहता है या कुछ चेंजेस कराना चाहता है, जैसे कि मैंने आपको ग्रेड बताया था जी जी, तो कोई अपने अकॉर्डिंग जिसकी रिक्वायरमेंट है जैसे ग्रेड की, वो भी बन जाएगा। तो ये रहने वाला है कुछ इंजन ऑयल, ये देख सकते हैं आप लोग, अलग अलग ग्रेड का मिल जाता है। तो ये पूरा 1 लीटर का पैक है मैम? हाँ जी। ठीक है। इसमें और क्या वैरायटी मिल जाएगी? मतलब हमारे पास सारा माल अवेलेबल है, वो ले सकते हैं। अच्छा, मतलब कार वगैरह की, अगर कार का इंजन ऑयल है, ट्रक का चाहिए तो भी मिल जाता है आपके पास? सब कुछ अवेलेबल है हमारे पास। सब कुछ अवेलेबल है, बड़ी गाड़ियों का भी। अच्छा। और मैम अगर कोई मंगवाना चाहे आपसे तो कितना मिनिमम से स्टार्टिंग कर सकता है? सर मिनिमम कोई 3 पेटी से हमारा होता है। अच्छा। स्टार्टिंग। और एक पेटी में 20 पीस होते हैं सर। ठीक है। 7 से 8,000 तक की कॉस्ट आती है। अच्छा। आप 3 पेटी भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो मिनिमम 3 पेटी से मंगवा सकता है, आपको ऑर्डर दे सकता है। और डिलीवरीज कहाँ कर देते हैं आप इसको? सर ऑल ओवर पूरा इंडिया हम लोग कर देते हैं। ऑल ओवर इंडिया कर देते हैं? हाँ जी। तो ट्रांसपोर्टेशन का कोई चार्ज वगैरह पड़ता है? मैं फ्री दे रखा है वो? सर अभी ट्रांसपोर्टेशन फ्री है। फ्री है, कोई खर्चा नहीं होने वाला। कश्मीर से कन्याकुमारी तक कहीं भी मंगवाना चाहे मंगवा सकते हैं आपसे। बिल्कुल। लेकिन मिनिमम 3 पेटी का ऑर्डर देना पड़ेगा आपको। अगर कोई अपना काम वगैरह शुरू करना हो तो क्या प्रोसेस होता है, कैसे ले सकता है, फिर आपसे कैसे जुड़ सकता है? हाँ जी सर, अगर कोई जैसे छोटे बिजनेसमैन जो होते हैं जो कम पूंजी लगाकर अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं जी जी, तो वो मिनिमम से 3 पेटी ले सकते हैं। अच्छा। और अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें 7 से 8,000 तक की कॉस्ट आती है। ठीक है। और ये मेड इन एमरॉन एक ऐसा ब्रांड है कि ये मार्केट में इसकी डिमांड होती है क्योंकि इसकी क्वालिटीज काफी अच्छी है। तो मतलब मार्केट में ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है ये ब्रांड? हाँ जी बिल्कुल। अच्छा। बहुत अच्छे तरीके से। तो देख सकते हैं ऑल ओवर इंडिया इनका प्रेजेंस दे रखा है, तो आप आराम से बेफिक्र होकर के मंगवा सकते हैं। क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है, जैसे कि ब्रांड एम्बेसडर देख रहे हैं, तो कहीं से कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और अगर मैम कोई डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहे तो उसके लिए क्या प्रोसेस होगा? सर जो आपकी स्क्रीन पे जो नंबर शो हो रहे हैं आप उनसे हमें कांटेक्ट करेंगे जी। हम पूरी गाइडलाइंस देते हैं, हम यहाँ से आप ऑर्डर दे सकते हैं, वहाँ से हम कोरियर के थ्रू
अपना आपका ऑर्डर आप तक पहुंचाते हैं, ठीक है, फिर आप उसे मार्केट में सेल करते हैं। हाँ। ऐसे धीरे धीरे आपका बिजनेस ग्रो करता है। सर ये हम ना जैसे आप माल लेते हैं हमसे तो हम पैम्पलेट्स वगैरह भी देते हैं, प्रोवाइड करते हैं। एमरॉन पावर का ही पैम्फलेट रहेगा? हाँ जी, जैसे सर ये इस तरीके से कुछ। अच्छा, कुछ इस तरीके से रहने वाला ही देख सकते हैं आप लोग। तो अगर आप उसका प्रचार वगैरह करना चाहें तो वो भी ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर, सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, सारा चीज़ों में हेल्प करते हैं आप लोग। मैम अगर मार्केट में जैसे ब्रांड चल रहे हैं कैस्ट्रॉल वगैरह, मोटुल वगैरह, तो उससे कैसे कंपेयर कर सकते हैं इस ब्रांड को हम? सर मैं आपको चेक करा के दिखा सकती हूँ कि इसकी क्वालिटी कैसे दूसरों से कंपैरिजन में कैसे अच्छी है। मैं ऑयल निकाल के दिखा रहे हैं आप? हाँ जी। तो गाइस ये देख सकते हैं आप क्वालिटी, ये रहने वाला है ऑयल, ये देखिए आप लोग। देखिए कितना थिक है ये। ओके, दिखाइए एक बार। तो ये देख सकते हैं जैसे कैस्ट्रॉल वगैरह का रहता है ब्रांडेड, उस तरह का ही पूरी क्वालिटी रहने वाली है। तो कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं मिलेगी आप लोगों को, ये देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। और सर मेनली क्या आती है इंजन ऑयल में, क्या प्रॉब्लम आती है कि इंजन ऑयल काला पड़ने लगता है। हाँ जी, हाँ जी। ये काला नहीं पड़ता। अच्छा, काला नहीं पड़ेगा? हाँ जी, इसलिए इसका फीडबैक अच्छा है। ओके, तो रिस्पांस काफ़ी अच्छा होने वाला है इस ऑयल का, देख सकते हैं आप। मार्केट में काफ़ी स्टेबल ब्रांड दे रखा है, बहुत लोग बेसिकली इसको यूज़ कर रहे हैं। तो अगर मैम क्वालिटी की बात करें तो ये बेसिकली क्या सिंथेटिक दे रखा है? हाँ जी, ये वाला सिंथेटिक। ये पूरा सिंथेटिक है फुल्ली? हाँ जी। और ये सेमी सिंथेटिक? हाँ जी। ओके, ठीक है। तो ये रहने वाले कुछ इंजन ऑयल की वैरायटीज़, तो किसी को भी मंगवाना हो तो मंगवा सकते हो यार, बहुत ही आसानी से डिलीवरीज फ्री दे रखी है ऑल ओवर इंडिया, जहां आप चाहो वहां मिल जाएगा। और मैम अगर कोई यहाँ पे आ करके चेक करके लेना चाहे तो क्या पॉसिबिलिटीज़ है, कैसे चेक कर सकता है वो? सर आ सकते हैं यहाँ पे विजिट के लिए जी, यहाँ पे हमारे गोडाउन पर। अच्छा। और हम उन्हें भी चेक करके दिखा सकते हैं। ओके, हाँ जी, यहाँ से भी अपना ऑर्डर रिसीव कर सकते हैं वो। तो क्या लोकेशन पड़ती है मैम अगर किसी को आना हो? हाँ जी सर ये न्यू गोविंदपुरा नियर बाय रशीद मार्केट। अच्छा, हाँ जी, ईस्ट दिल्ली। तो गाइस आप आराम से आइए, गूगल मैप को जो लिंक वगैरह है मैं डाल दूंगा, तब उसको भी चेकआउट करके आ सकते हैं। और स्क्रीन पे दिया हुआ नंबर है, तो आप उसको कॉल करके कुछ भी क्वेरीज हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, तो आप जो भी है अपना रिजॉल्व करवा सकते हैं। आइए, चेक करके लीजिए, अपना बिजनेस शुरू करिए और पैसा कमाइए यहाँ से।